आज मैं आपके साथ जिंजर कैंडी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। विंटर के सीज़न में जब गले में दर्द या खराश हो जाए तो आप इस जिंजर कैंडी को बना के रख सकते हैं। इसे खाने से गले को काफ़ी रिलीफ मिलेगा। तो आइए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ मैंने 250 ग्राम अदरक ले लिया है। सभी अदरक को मैं छील के अच्छे से साफ कर लूंगी। अदरक को छीलने के बाद मैंने इसे साफ पानी से 2 से 3 बार वॉश कर लिया है। अब इस अदरक को मैं रफली चॉप कर रही हूँ। इन अदरक के पीस को मिक्सी जार में डाल के मैं इसके साथ 10 से 15 लौंग डाल दूंगी, 10 से 12 पीस हरी इलायची, 1 स्टिक दालचीनी और 2 टेबलस्पून पानी डाल के मैं इसका फाइन पेस्ट बना लूंगी। अब एक नॉन स्टिक पैन में मैंने 1 टीस्पून घी डाल दिया है। घी के मेल्ट होने पर अब मैंने इसमें ग्राइंड किया हुआ अदरक का पेस्ट डाल दिया है। अब इस पेस्ट को मैं स्पैचुला से चलाते रहूंगी। यहाँ मैंने गैस की फ्लेम लो रखी है। इस पेस्ट को आप स्पैचुला से कंटिन्यू चलाते रहिए। जब पानी थोड़ा सा सूख जाए तब आप इसमें 1 कटोरी गुड़ का पाउडर डाल दें और गुड़ डालने के बाद आप इसे फिर से चलाना स्टार्ट करें। अब डालें आप इसमें 1 टीस्पून काला नमक, 1 टीस्पून मुलेठी पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर। अब इन सभी मसालों को आप अदरक और गुड़ के साथ अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इसे हमें तब तक पकाना है जब तक अदरक का पानी अच्छे से सूख ना जाए। चलाते चलाते देखिए अदरक का पानी काफ़ी रिड्यूस हो गया है और अदरक का कलर भी काफ़ी चेंज हो गया है। हाथ में थोड़ा सा घी लगा के एक बार हम इसे चेक कर लेंगे। हाथों में घी लगाने से कैंडी हाथ में चिपकेगी नहीं। जिंजर कैंडी को मैं थोड़े से पानी में डाल के देखूंगी। ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। तो अब हम इसकी छोटी छोटी गोलियां बनाएंगे। एक कटोरी में मैंने यहाँ थोड़ा सा चीनी का पाउडर ले लिया है। हाथों को अच्छे से घी से ग्रीस करके यहाँ मैंने जिंजर की थोड़ी सी बॉल ले ली है। अब इसे हाथ में घुमा के आप इसकी छोटी सी बॉल्स बना लें और बॉल बनाने के बाद आप इसे चीनी के पाउडर से कोट कर दीजिए। इसी तरह मैं सारी जिंजर कैंडी बना के रेडी कर लूंगी। इन कैंडी को आप कांच के कंटेनर में रख के स्टोर कर सकते हैं। तो इस विंटर आप भी इस जिंजर कैंडी को बनाइए। तो रेसिपी पसंद आने पर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय। थैंक्स फॉर वॉचिंग।